मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम आपको नौका विहार पढ़ाने जा रहे हैं जो सुमित्रा नंदन पंत द्वारा रचित गुंजन रचना से ली गई है। इसमें कवि जो है वो गंगा में नौका विहार करने गया है, उसी समय का यहाँ पर वर्णन है। शांत स्निग्ध ज्योत्स्ना उज्ज्वल अपलक अनंत नीरो भूतल सकेत सैया पर दुग्ध धवल तवंगी गंगा ग्रीष्म लेटी है शांत क्रांति निश्चल तापस बाला गंगा शशमुख से दीप्त मृदुल करतल। स्निग्ध तरल चिकनी ज्योत्स्ना चांदनी नीरव शब्द रहित अपलक एकटक अनंत आकाश सैकत बालू तवंगी छरेरे शरीर वाली। शांत स्निग्ध ज्योत्स्ना उज्जवल, शांत वातावरण है, स्वच्छ निर्मल और कोमल चांदनी फैली है। अपलक अनंत नीरो भूतल, आकाश निर्मेश तारों के रूप में पृथ्वी की नीरवता को देख रहा है। सैकत सैया पर दुग्ध धवल तवंगी गंगा ग्रीष्म विरल लेटी है शांत क्रांत निश्चल। बालू की सैकत, बालू की सैया पर दुग्ध जो ग्रीष्म तपता गंगा है वो थकी हुई किसी स्त्री की समान लेटी हुई है। तापस बाला गंगा निर्मल शशमुख से दीप्त मृदुल करतल, और किसी तपस्वी गंगा की भांति निर्मल प्रतीत हो रही है। उसकी कोमल हथेलियां ऐसे लग रही हैं जानो चंद्रमुख सी दीप्तमान हैं। लहरें उर पर कोमल कुंतल, गोरे अंगों पर सिहर सिहर लहराता तार तरल सुंदर चंचल अंचल सा नीलांबर, साड़ी सी सुकड़न सी जिस पर शशकी रेशमी विभा से भर सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर। लहरें उर पर कोमल कुंतल, और उसके शरीर पर जो उसकी लहरें हैं वो बाल हैं जो लहरों के समान दिखाई दे रहे हैं। गोरे अंगों पर सिहर सिहर लहराता तार तरल सुंदर चंचल अंचल सा नीला, उसके गोरे शरीर पर श्वेत वर्णा जो गंगा है उसके गोरे शरीर पर तारों के प्रतिबिंब इस प्रकार लहराते हैं मानो नीले आकाश के चंचल आंचल हों। वे चंद्रमा के रेशमी प्रकाश से भरी लहरदार लहरों के रूप में साड़ी की सिकुड़न सी शोभा दे रहे हों। चांदनी रात का प्रथम प्रहर, हम चले नाव लेकर सत्वर, सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्सना रही विचर, लो पाले चढ़ी उठा लंगर। चांदनी रात का प्रथम पहर, चांदनी रात का प्रथम पहर है और पंत जी गंगा में नौका विहार करने के लिए एक छोटी सी नाव लेकर के बहुत ही तेजी से चल दिए हैं। सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्सना रही वे लो पाले चढ़ी उठा लंगर। और गंगा के तट के सौंदर्य का वर्णन करते हुए कवि कह रहा है कि गंगा का तट ऐसा सुंदर लग रहा है मानो मुस्कुराती हुई रेती की पर सीपी चंद्रमा रूपी मोती की तरह चमक रहा है। ऐसे सुरम्य वातावरण में गंगा की में खड़ी नावों के पाले नौका विहार के लिए चढ़ गई हैं और उनके लंगर खोल लिए गए हैं। मृद मंद मंद मंथर गति लघु तरुणी हंसनी सी सुंदर तिर रही खोल पालों के पर निश्चल जल के सुच दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलीन निर्मल दुहरे ऊंची लगती क्षण भर काला काकर का राजभवन सोया जल में निश्चल प्रमन पलकों पर वैभव स्वप्न सघन। मृदु मंद मंद मंथर मंथर लघु तरुणी छोटी छोटी तरणी नावें जो हैं हंस के समान हंसनी सी सुंदर लग रही हैं और वो मंद मंद गति से जो है चल दी हैं। लंगर उठाते ही छोटी छोटी नावें अपने पाल रूपी पंखों को खोल करके सुंदर हंसनियों के समान चल दी हैं, गंगा की में तैरने लगी हैं। गंगा का जल शांत निश्चल जल के सुच दर्पण पर प्रम्बित हो रजत पुलीन, पुलीन रजत पुलीन चांदी के समान चमकने वाला किनारा निर्भर। गंगा का जल शांत और निश्चल है जो दर्पण के समान स्वच्छ प्रतीत हो रहा है। दूरी ऊंचे लगते क्षण पर तो जो भी प्रतिबिंब उसमें दिखा रहे हैं वो दोहरे परिणाम के साथ दिखाई दे रहे हैं। उसी में काला काकर का राजभवन भी दिखाई दे रहा है और काला काकर का राजभवन इस प्रकार सुंदर लग रहा है जैसे मानो कि वो राजभवन गंगा रूपी सैया पर निश्चिंत होकर सो रहा है और उसकी झुकी हुई पलकों तथा शांत मन में मानो वैभव स्वप्न तैर रहे हों या स्वप्न देख रहा हो, वैभव के स्वप्न देख रहा हो। नौका से उठती जल हिरोर हिल उठते नभ की ओर छोर विस्मित नैरों से निश्चल कुछ
खोज रहे चल तारक दल, ज्योतिष कर जल का अंतस्थल, जिसके लग दीपों को चंचल, अंचल की ओट किए अविरल, फिरती लहरें लुक छुप पल पल। नौका से उठती जलरोल, नाव के चलने से जो जल हिल रहा है, हिल उठते नभ, ऐसा लग रहा है कि नभ का आकाश का जो है एक छोर से दूसरा छोर हिल रहा है। विस्मित नैनों में, विस्फरित नैनों से निश्चल कुछ खोज रहे तारक दल, और तारक जो तारे इसमें दिखाई दे रहे, ऐसा लग रहा है कि वो आंखें फाड़ फाड़ के इस स्वच्छ जल में कुछ खोजने का प्रयास कर रहे हैं। ज्योतित कर जल का अंतस्थल, जिसके लग दीपों को चंचल, अंचल की ओट किए अविरल, फिरती लहरें लुक छिप पल पल। नौका से उठती जलहिरो, जो नाव से जल हिल रहा है, वो ऐसा लग रहा है कि आकाश का इस छोर से उस छोर हिल रहा है। और आंखें फाड़ फाड़ के, विस्फरित आंखें फाड़ फाड़ के जो है तारे जो है तारक दल, तारों के समूह जो हैं आंखें फाड़ करके जो है इस स्वच्छ जल में कुछ खोजने का प्रयास कर रहे हैं। ज्योतित कर जल का अंतस्थल, जिनके लग दीपों को चंचल, अंचल की ओट किए अवरल, फिरती लहरें लुक छिप पल पल। और इन तारों रूपी लग दीपों को छिपाए हुए गंगा की लहर, चंचल लहरें जो हैं इधर उधर छिपती सी प्रतीत हो रही हैं। सामने ही शुक्र तारा दिखाई दे रहा है, सामने शुक्र की छवि झलमल, पैरती परी सी जल में कल, रू पहले कांचों से हो ओझल, लहरों के घूंघट से झुक झुक, दशमी का राश शश निज तिरयक मुख, दिखलाता मुग्धा सा रुक रुक। सामने शुक्र की छवि झलमल, सामने जो है शुक्र तारा दिखाई दे रहा है, उसकी जो प्रकाश है वो बहुत ही सुंदर लग रहा है। ऐसा लग रहा है कोई परी जो है जल में तैर रही है। रुपहले कांचों में हो ओझल, और वो कभी दिखाई देती है और कभी छिप जाती है। अपने यौवन से अनमी नायिका की तरह वो भी अपने घूंघट को कभी उठाती है और कभी छिपा लेती है। तिरक मुंह मतलब उसका तिरछा मुंह, कभी घूंघट उठाती है और कभी इस घूंघट में छिपा लेती है। कभी घूंघट उठा, दिखता मुग्धा सा रुक रुक, और उसका मुख जो है सुंदर मुख जो है कभी दिखता है और कभी उन लहरों में छिप जाता है।